हाँ जी, राधे राधे सभी को स्वागत है फिर से नए ब्लॉग में। तो आज के ब्लॉग में मैं बताने वाला हूँ जो मेरे पास कीबोर्ड है रेड गियर शैडो ब्लेड का, उसका रिव्यू पूरे 2 साल बाद। तो इस कीबोर्ड को मुझे यूज़ करते हुए ऑलमोस्ट 2 साल हो गए। मैंने इसको अमेज़ोन से लिया था। फ़िलहाल तो ये आउट ऑफ स्टॉक है। कुछ इस प्रकार से कीबोर्ड दिखता है, ये वाला है। मैकेनिकल कीबोर्ड है ये। और जो कीज़ है वो ब्लू कीज़ है इसमें। तो ये फुल साइज कीबोर्ड आता है पूरा। इसमें 108 कीज है एक्चुअली, रुको देखता हूँ। हाँ, 108 कीज है इसमें। कुछ ये वाला मॉडल है मेरे पास, रेड गियर शैडो ब्लेड का। सो ये मैंने लिया था जब मेरे पास लैपटॉप था डिप्लोमा के वक्त, यानी कि थर्ड ईयर में, मोटा मोटा 23 में, 2000, हाँ 2023 में लिया था ये कीबोर्ड। काफ़ी कीबोर्ड्स के रिसर्च किए थे कौन सा लेना चाहिए। लेना तो मैकेनिकल था उस टाइम में, सिर्फ यही एक सिंगल कीबोर्ड आता था मैकेनिकल वाला, जो अंडर 5000 में आता था और फुल साइज कीबोर्ड था। सो अगर आपको भी ऐसा कीबोर्ड लेना है तो अभी तो मार्केट में बहुत सारे आ गए, मगर मैंने जब इसका रिव्यू जब लेने का सोच रहा था तब बहुत सारे ये प्रॉब्लम्स आ रहे थे कि कोई बोल रहा है जो ये प्रिंट्स आ रहे ये प्रॉपर नहीं आ रहे, कोई बोल रहा है जो ये वॉल्यूम नॉब का ये वर्किंग नहीं होता। तो फिर मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं था इसके अलावा नॉर्मल वाले। तो इसके कारण मैंने इसको 2400 में लिया था, 2400 में। सो वर्थ इट था मेरे लिए, क्योंकि ऑलमोस्ट अभी 2 साल, 2.5 ईयर ऑलमोस्ट मैं यूज़ कर चुका हूँ इसको कंटिन्यू। इसमें कोई प्रॉब्लम अभी तक आई नहीं। सारी कीज़ A to Z वर्किंग कंडीशन में। कोई फंक्शंस वगैरह ये नहीं, सिर्फ इसका जो हार्डवेयर सपोर्ट था रेड गियर का, जो ये है अपना ड्राइवर्स वगैरह, वो फ़िलहाल अभी अवेलेबल नहीं है। मैंने डाउनलोड भी नहीं किया था क्योंकि काम नहीं था। और इसमें जो मोड्स आते हैं अपने पास वो पूरे 22 मोड आते हैं। तो जो मोड्स कंट्रोल होते हैं फंक्शन और अपनी प्रिंट स्क्रीन से। तो सबसे पहले मैं लाइट्स ऑफ करता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ इसका कैसे होता है। सो लाइट्स ऑफ कर ली। ये है अपना गेमिंग वाला मोड। यहाँ पे स्केप वाली मिल जाती है, WSD। और ये अपने एरोस, तो ये रही अपनी फंक्शन की। और ये प्रिंट, इसको दबाया एक मोड ये आता है अपने पास कंटिन्यू। इसमें यहाँ पे ग्रीन रेड ब्लू ऐसे ही पैटर्न है, इसमें चेंज नहीं होता। ये देखो एक ये वाला मोड है। ऐसे टोटल 22 मोड आते हैं इसमें। जो दिखने में काफ़ी प्यारे दिखते हैं। सो ये था मेरे रेड गियर कीबोर्ड, क्योंकि आज मेरे पास ब्लॉग बनाने का कोई टाइम नहीं था। सोचा आपको रिव्यू बता दूँ रेड गियर शैडो ब्लेड का कैसा था, क्या यूज़ था। तो मिलता हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में। और ये कीबोर्ड अभी करंटली तो अनअवेलेबल है, आउट ऑफ स्टॉक गया है। आ जाएगा स्टॉक कुछ दिनों में। आप परचेस कर सकते हो, डेफिनेटली जाओ। अगर इससे कोई बेटर ऑप्शन मिलता है जैसे ईओ फॉक्स हो गया या रेड ड्रैगन, उसमें भी आप जा सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए गुड बाय।